अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू नैन स्टूडियो। आज मैं आपको पीनट्स, गोल्डन पेंट एंड कलर शीट्स के साथ बर्ड्स बनाना सिखाऊंगी, जिनको ट्री पे भी लगाना सिखाऊंगी और ये बहुत ही प्यारा सा एक डेकोरेशन पीस बनेगा। व्यूअर्स, अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज मैं आपको बनाना सिखाती हूँ। लेट्स स्टार्ट।